हर हर महादेव। जय महाकाल। ज्येष्ठ महीने की शुक्ल पक्ष की दशमी को बटुक भैरव जयंती मनाई जाती है। इस बार बटुक भैरव जयंती 16 जून रविवार को मनाई जाएगी। इस दिन भगवान शिव ने भैरव रूप में अवतार लिया था। पौराणिक कथा। प्राचीन काल की बात है। आपद नाम का एक राक्षस था। आपद का अत्याचार बहुत बढ़ गया था। तीनों लोकों के देवी देवता और पृथ्वी पर मनुष्य उसके अत्याचार से परेशान थे। आपद को वरदान था कि कोई देवी देवता उसे नहीं मार सकते, सिर्फ कोई 5 साल का बच्चा ही उसका वध कर सकता है। अपनी समस्या को लेकर तब देवी देवता शिवजी के पास गए। शिवजी की कृपा और देवी देवताओं की शक्ति से 5 साल के बालक के रूप में शिवजी की उत्पत्ति हुई। बालक का नाम बटुक भैरव रखा गया। इसी बालक ने आपद नाम के राक्षस का वध किया। हर हर महादेव। जय महाकाल।